बेहतरीन। ये सारा बादल नीचे आया हुआ है, माशाल्लाह। अच्छा, ये सूरज की तरफ से तो कैमरा कवर नहीं कर पाएगा, आई एम श्योर। बट ये जो सामने सीन है ना, आउट ऑफ द वर्ल्ड है। ये मैं ट्राई कर रहा हूँ, माशाल्लाह। अल्लाह की कुदरत नज़र साफ आती है कि मतलब, वो तो वैसे भी आती है, लेकिन जो ये खूबसूरती है ना, 7 दिन में ज़मीन आसमान सब कुछ बनाया गया, जिसमें से एक दिन सिर्फ पहाड़ों का था। यहाँ आना चाहिए, इंसान अल्लाह के करीब पहुंच जाता है। और हाँ, अच्छे से बाइक या गाड़ी ना चलाए तो अल्लाह के पास भी पहुंच जाता है। सो बी सेफ। अस्सलाम वालेकुम।